बुलेटिन के आगाज में बताएं कि जलालपुर पीरवाला शहर को बचाने के लिए गिलानी बंद पुल तोड़ना शुरू कर दिया गया है। हैवी मशीनरी के जरिए गिलानी पुल बंद तोड़ा जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक 5 लाख की आबादी को बचाने के लिए फैसला किया गया है। गिलानी पुल बंद हाईवे रोड को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। बंद तोड़ने से मौजा बहादुर लोर शुमाली, बहादुरपुर जनूबी, बस्ती लांग, मौजा कन्हो, बस्ती बसीरा, कंडेर समेत मुतअद्दिद इलाके मुतासर होंगे। हैवी मशीनरी के जरिए से पुल बंद को तोड़ना शुरू कर दिया गया है। जलालपुर पीरवाला शहर को बचाने के लिए गिलानी बंद पुल को तोड़ा जा रहा है। एबीएन न्यूज की खबर पर एक्शन। जलालपुर पीरवाला में सैलाब मुतासिन से लूट मार करने वाली कश्ती माफिया की खबर पर वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज का फौरी नोटिस। सैलाब मुतासिन से जायद किराया वसूल करने वाले कश्ती मालिकान गिरफ्तार। जलालपुर पीरवाला में सैलाब मुतासिन प्राइवेट कश्ती मालिकान के इस्तेसाल का शिकार हो रहे थे। एबीएन न्यूज की रिपोर्ट पर वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज ने फौरी एक्शन लेते हुए मुतासरा इलाकों का दौरा किया और प्राइवेट कश्तियों के इजाफी किरायों पर सख्त नोटिस लिया। वज़ीर-ए-आला ने हिदायत की कि तमाम प्राइवेट कश्तियों को हुकूमत अदायगी करेगी और ये कश्तियां जिले इंतजामिया की निगरानी में चलाई जाएंगी। कश्ती मालिकान की जानिब से मुतासिन को लूटने वालों के खिलाफ कार्रवाई का भी हुक्म दे दिया गया है। वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज ने कहा कि सैलाब की आड़ में अवाम के इस्तेसाल किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सैलाब का पानी अपने साथ बहुत सारी उम्मीदें और ख्वाब भी बहा कर ले गया। जलालपुर पीरवाला में दरियाए चिनाब और सतलुज के सैलाब से दर्जनों मौज़ूआत ज़ेर आब आ गए हैं। हज़ारों लोग सैलाबी पानी में फंसे हुए हैं। शहरियों का कहना है कि बड़ी तादाद में लोग पानी में फंसे हुए हैं। नवाही इलाका सुपर बंद टूटने से सैकड़ों घर और हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें भी ज़ेर आब आ गई हैं। शहर के बंद के करीब पानी जमा होने से खतरा मजीद बढ़ गया है। सैलाबी पानी के दबाव और बंद टूटने के बाद जलालपुर पीरवाला शहर में भी पानी दाखिल होने के खतरे के पेश नज़र लोगों ने अपने घरों के दरवाजों पर बंद बना दिए हैं। मकामी इंतजामिया की जानिब से इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं, जबकि भारी मशीनरी के जरिए जलालपुर शहर के बंद को मजबूत किया जा रहा है। इंतजामिया का कहना है कि किसी भी सूरत में शहर में पानी दाखिल नहीं होने दिया जाएगा और हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जा रहे हैं। नाज़रीन, जलालपुर पीरवाला में बेला रोड पर सैलाब मुतासिन को रेस्क्यू करते हुए कश्ती उलट गई है। कश्ती में 20 अफराद सवार थे। तमाम अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया है। नौमौलूद बच्ची दम तोड़ गई है, जबकि नौमौलूद बच्ची की तबीयत नासाज होने पर अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जहां नौमौलूद बच्ची दम तोड़ गई है। सैलाब में फंसे अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल करने वाली कश्ती आरजी हिफाजी बंद के करीब पहुँचते ही अचानक टूट गई है। कश्ती के टूटने से दर्जनों अफराद पानी में घिर गए हैं और रेस्क्यू एहलकारों और मकामी लोगों ने फौरी कार्रवाई करते हुए सबको बाहिफाजत निकाल लिया है। इंतजामिया ने आइंदा के लिए मजीद महफूज और मजबूत कश्तियां फराहम करने का भी ऐलान किया है। ताहद निगाह पानी ही पानी। जलालपुर पीरवाला में सैलाब में फंसे अफराद बेबसी की तस्वीर बन गए। पानी में डूबी बस्तियों में दर्जनों अफराद फंसे हुए हैं। जलालपुर पीरवाला में आरजी बंद टूटने के खौफ से शहरियों ने घरों के सामने अपनी मदद के तहत कई फीट तक कागज और मिट्टी की हिफाजती दीवारें बना दी हैं। हमारा बना हुआ है, डंगर बने हुए हैं, बकरे दो बने, गरीब बने, ना हमारा मकान बचा है, ना हमारा कुछ भी नहीं बचा है। हमारा हर चार रोल गई, हर चार बिजली गई, माल ढांढा बंदे एक बने यतीम पुत्र खड़े निकाले वास्ते पीछा का ढाला बड दे पेन भाई, दो भाई है, एक भी भेड़ है, एक बाजी है, काफा पीछा पे हैं। गवर्नमेंट से ये कहे कि प्लीज हेलीकॉप्टरों को भेज दे, एक दिन के लिए भेज दे। हजारों लोग हैं, कश्तियां 3 दिन से लगी हुई है, कितनी बड़ी बड़ी कश्तियां लगी हुई हैं, पूरे गांव के गांव फंसे हुए हैं। हमारे उन हेलीकॉप्टरों का किस काम आएगा? हमारे टैक्स से बने हुए हेलीकॉप्टर हैं, हमारी मदद नहीं करेंगे तो उनका क्या फायदा है? ये माल सारा निकल वने वाला सा वैसू पे ए ऐसा केड़े करे थोड़ा सा आप चले वनुदा। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज की हिदायत पर सीनियर सूबाई वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब का जलालपुर रिलीफ कैंप में पहला हंगामी इजलास। सैलाब मुतासिन को रेस्क्यू करने के लिए 4 हेलीकॉप्टरों की मदद लेने का फैसला। जलालपुर पीरवाला में इनखला ऑपरेशन के लिए कश्तियों से रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। सीनियर मिनिस्टर मरियम औरंगज़ेब जलालपुर पीरवाला में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन की निगरानी कर रही हैं। सीनियर सूबाई वज़ीर ने कहा कि अवाम और मवेशियों की जान की हिफाजत अवलीन तरजीह है। कोशिश ये करनी है कि कम से कम नुकसान हो। अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाएं।
पंजाब में दरियाई चनाब, सतलुज और रावी में सैलाब के बायस तबाह कारियां जारी हैं। सैलाबी रेलों ने मजीद दर्जनों बस्तियां डुबो दी हैं। सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें और बागात तबाह हो गए हैं। सैलाबी सूरत हाल से मजमूई तौर पर 42 लाख लोग मुतासर हुए। 22 लाख लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। मुख्तलिफ हादसात में अब तक 76 अफराद जान बहक हुए। शदीद सैलाबी सूरत हाल के बायस पंजाब में 4400 से जायद मौज़ूजात मुतासर हुए। PDMA की रिपोर्ट के मुताबिक दरियाई चनाब 2190 मौज़ूजात मुतासर हुए। दरिया सतलुज में 651 और रावी में सैलाब ने 1495 मौज़ूजात को मुतासर किया। मुतासर अजला में 15,81,000 जानवरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। रिलीफ कमिश्नर नबील जावेद के मुताबिक शदीद सैलाब से मुतासर अजला में 404 रिलीफ कैंप्स और 488 मेडिकल कैंप्स और 421 वेटरनरी कैंप्स कायम किए गए हैं। तर्जुमान PDMA के मुताबिक दरियाओं के बालाई इलाकों में मानसून बारिशों का सिलसिला रुक चुका है, जिसके बायस दरियाओं के बहाव में मजीद इजाफे का इम्कान नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क भर में एग्रीकल्चर एंड क्लाइमेट एमरजेंसी नाफिज कर दी है। विफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि सैलाब ने पंजाब में तबाही मचाई, अब सिंध में दाखिल हो रहा है। मौसमियाती तब्दीलियों से पाकिस्तान अकेला नहीं निमट सकता, बल्कि पाक फौज के दलेर ऑफिसर मेजर अदनान असलम ने खारिज से लड़ते हुए जान का नजारा दिया। दहशतगर्दों और फितना फैलाने वालों को निशानदेही करके इनसे छुटकारा हासिल करना होगा। आज लोग सोशल मीडिया पर इदारों की तस्दीक करते हैं। चीन का हालिया दौरा कामयाब रहा। CPEC फेज 2 के खुदहाल ज़राअत B2B इन्वेस्टमेंट के एच के फाइनेंशियल मॉडल का ऐलान किया जाएगा। अमेरिका से ताल्लुकात और चीन के साथ तजवीराती शराकतदारी को भी मजबूत बनाना है। हमारे पाक फौज के एक बहुत ही दलेर और प्रोफेशनल ऑफिसर मेजर अदनान असलम वो KP में जो खवारिज हैं, दहशतगर्द हैं, उनसे लड़ते हुए उन्होंने अपनी जान की कुर्बानी दी। और इसके ऊपर पाकिस्तानी कौम को, वो किन से लड़ रहे हैं? वो पाकिस्तान के दुश्मनों से। जो लोग आज इस मुल्क के अंदर जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, कि जिस तरह तज़हीक कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, उसकी मैं समझता हूँ कि जितनी भी सख्त अल्फाज में मजम्मत की जाए वो नाकाफ़ी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने दरिया सिंध पर तामीर मोरिया गानी लोब बंदरगाह का भी दौरा किया है और इस मौके पर महकमा पाशी के हुकाम ने उन्हें ब्रीफिंग भी दी। बिलावल भुट्टो जरदारी लाड़काना में रत्तो ढेरों के गांव मीरपुर भुट्टो में वाक़ ढेसर हाउस में गए और सिंध के साबिक वज़ीर मुमताज़ भुट्टो के इंतकाल पर इनके साहबजादे अमीर बख्श भुट्टो से ताज़ियत की। साबिक गवर्नर मुमताज़ भुट्टो की बुलंदी दर्जात के लिए फातिह खानी और लवाहकीन के सब्र जमील की दुआ की। नाज़िम वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मिन गंडापुर का पासपोर्ट ब्लॉक होने का इंकशाफ किया गया है। वज़ीर आला अली मिन गंडापुर ने कहा कि 9 मई के बाद मेरा पासपोर्ट ब्लॉक है, कैसे अफ़गानिस्तान जाऊं? मैंने पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया है लेकिन मुझे पासपोर्ट नहीं मिल रहा। 9 मई के बाद पासपोर्ट ब्लॉक हुआ था, अभी तक वो ब्लॉक है। इस मुल्क की हालत है कि मेरा पासपोर्ट अभी तक ब्लॉक है और मेरा जो पासपोर्ट है मैंने अप्लाई किया है, मुझे पासपोर्ट पर आके नहीं दिया इन्होंने, क्योंकि उन्होंने उसमें मुझे बताया कि आपका पासपोर्ट आपने ब्लॉक किया हुआ है। एक वज़ीर आला का पासपोर्ट ब्लॉक है, लेकिन खान साहब को मैं मुलाकात ये नहीं छोड़ रहे। मैं बड़ी कोशिश कर रहा हूँ बार बार, लेकिन नहीं छोड़ रहे। लेकिन आपकी तरफ से मेरा ये पैगाम अगर चला जाए वो ये है कि खान साहब अफगानिस्तान जाने के लिए मुझे वीज़े की जरूरत भी नहीं है। अगर आपका हुक्म आएगा तो वीज़े के बगैर भी जा सकता हूँ मैं। आज़ाद कश्मीर के ज़िला मीरपुर में जाली बरतानवी वीज़ा स्कैंडल सामने आया है। शहरियों से करोड़ों रुपए लूट लिए गए हैं। आज़ाद कश्मीर के ज़िला मीरपुर में जाली बरतानवी वीज़ा स्कैंडल सामने आया है और पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक रवां साल मीरपुर के मुख्तलिफ थानों में वीज़ा फ्रॉड के 200 से ज़ायद मुतासरीन ने 185 दरख्वास्तें दायर की हैं। पुलिस ने मजमूई तौर पर 22 मुकदमा दर्ज किए। इन मुकदमात के मुताबिक मुतासरीन 32 करोड़ रुपये और 1,39,000 बरतानवी पाउंड से ज़्यादा की रकम गंवा बैठे हैं। शहरियों का कहना है कि हुकूमत और इंतजामिया इस बड़े पैमाने पर होने वाले फ्रॉड को रोकने में नाकाम दिखाई देती है। BBC उर्दू के मुताबिक आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने तस्लीम किया है कि वीज़ा फ्रॉड के खिलाफ कवानीन को मजीद सख्त करने की ज़रूरत है। वज़ीर कानून मियां अब्दुल वहीद ने कहा है कि अगर फौरी कानून साजी की ज़रूरत महसूस हुई तो हुकूमत ये इक़दाम ज़रूर करेगी ताकि ऐसे जराइम का सदेबाब किया जा सके।
मॉडल और अदाकारा हुमैरा असगर की फाइनल मेडिको लीगल रिपोर्ट तैयार कर ली गई है। रिपोर्ट ने हुमैरा असगर की मौत पर शकूक व शबहात पैदा कर दिए हैं। मेडिको लीगल रिपोर्ट के मुताबिक हुमैरा के कपड़ों पर खून लगा हुआ था। हुमैरा की टी शर्ट और ट्राउज़र पर खून के निशानात मिले हैं। हुमैरा के कपड़ों पर DNA भी मिला है। रिपोर्ट के मुताबिक हुमैरा की लाश भी मुकम्मल नहीं थी, सिर्फ हड्डियाँ थी। तमाम हड्डियाँ सही सलामत थी। जिस्मानी आज़ाद नहीं मिले। जिस्मानी आज़ाद न मिलने के बायस वजह मौत मालूम नहीं हो सकी। ब्लड और DNA के हवाले से कोई डाटा बैंक मौजूद नहीं है। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए ABN न्यूज़।